मैगी बनाती हूँ। ये मैगी मैंने सोचा आज मैं इसको अपने न्यू किचन में बनाऊँ। ये मेरा न्यू किचन मैं आज इन्हें बनाऊंगी। पहले हम इसको मैंने कढ़ाई लग गई। अब मैं गैस ऑन कर दिया मैंने। अब मैं थोड़ा बाटी से पानी निकालूंगी और फिर गैस पर रख दूंगी। थोड़ा सा पानी तो अब पानी को रख लेते हैं। अब हम मैगी डालेंगे, फिर के बाद डालेंगे पानी। हमने मैगी डाल दी। अब इसके ऊपर हम पानी दे दिया हमने। अब हम गैस को धोल के रख लेते हैं। अब हम ले ली मैंने एक इशू ले लिया है। अब मैं इसको करूँगी और थोड़ा मैं इसको ही थोड़ा पिक कर दूँगी जैसे ये बच पाए, ताकि अब हम चम्मच को रख लेते हैं। अब थोड़ा हम मसाला डालेंगे। पहले हम मसाला फिर जैसी मैगी पकेगी हमने मसाला डालेंगे। मैगी बन गई है, मैंने उन्हें मसाला डाल दिया है। अब मैं इसको थोड़ा सा मिक्स कर दूंगी। हो गया। अब मुझे लगता है अब मैगी को बंद दे दो। जब तक ये वाइफ को साफ कर देती हूँ। ये पैन साफ हो गई। अब मैं इसको रख लूंगी। और फिर अब मैगी को बंद दे दो। जब तक ये वाइफ को साफ कर देती हूँ। फिर ये पैन साफ हो गई। अब मैं इसको रख लूंगी। और फिर अब मैगी को बंद दे दो। फिर मुझे मैगी बन गई होगी। हाँ फ्रेंड, मैगी बन चुकी है। एक आपके पे दिखाती हूँ। मैगी बन चुकी है। अब हम गैस को ऑन कर दिया है, ऑफ कर दिया है गैस का। एक जरा मैं आपके पे दिखाती हूँ, एक जरा अपनी गुड़िया के पे। और फिर अब तो मैं इसको डाल देती हूँ। हाँ बन गई है। अब हमें लड्डू दिखाए के यहाँ लग दिया मैंने। अब थोड़ा और ये थोड़ा आपके लिए है फिर, और ये थोड़ी मेरी गुड़िया के लिए है। बातें भी कर। गाइस मुझे लगता है मैगी तो मन जाती है जल्दी से। तो मुझे लगता है मैगी तो बन गई थी, तो अब मैं डाल देती हूँ मैगी पे। फिर मैं डाल दी पूरी मैगी। फिर अब मैं दो इशू निकालूंगी। तो इसको निकाल दिया गाइस। अब मैंने रख ली। अब मैं अपने बात तो धो लेती हूँ। ये दो मैगी बन चुकी है। एक आपके लिए है और एक मेरी दो के लिए है।
से गाय को खिलाती हूँ, फिर इसके बाद अपने दोस्त को खिलाऊंगी। खाओ दूसरा। गाय बहुत अच्छा है ना, यम्मी यम्मी। यम्मी यम्मी है। अब मैं अपनी दोस्त को खिलाऊंगी। आपको भूख लग रही थी तो मैंने आपके जल्दी से बनाई है। बहुत टेस्टी है। थैंक यू पीहू, थैंक यू पीहू। वेलकम। फ्रेंड, आपको मेरी वीडियो पसंद आई है, लाइक करें। बाय।